दोस्तों, आज हम बता रहे हैं एक खांसी की दवा। चाहे कितनी भी पुरानी खांसी हो, खांसी तुरंत आराम देती है, राहत मिलती है। इसका नाम है कोडी स्टार। कोडी स्टार के बारे में हम आपको बता रहे हैं। ये बहुत ही अच्छी दवा है। ये मैनकांड कंपनी द्वारा बनाई जाती है। इसमें कोडीन फॉस्फेट होता है प्लस क्लोराफेनिमाइन, जो एलर्जी खांसी के लिए बहुत ही पेटेंट दवा है। ये दवा मैनकांड कंपनी द्वारा बनाई जाती है, ये मार्केट में मिलती है। और एक खांसी की बहुत अच्छी दवा, चाहे एलर्जी की खांसी हो, चाहे कब लेके आती हो, लेकिन इसके रिजल्ट बहुत अच्छे हैं। आप मेरे चैनल अगली नया वीडियो लाते रहेंगे। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आगे क्लिक बटन दबाएं। धन्यवाद।